हेलो एवरीवन, झारखंड लाइव के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। हम यहाँ पर बात करने वाले हैं झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी द्वारा जो है यहाँ पर इंटरमीडिएट स्तर कंप्यूटर ज्ञान और कंप्यूटर में हिंदी टंकन का जो डेट रखा गया है वहाँ इसी के बारे में हम यहाँ पर आपसे बात करने वाले हैं। तो अगर आप झारखंड लाइव चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी अपडेट्स होगा तो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। हम यहाँ पर झारखंड से जुड़े हुए जो भी अपडेट्स आते हैं वो यहाँ हम आप लेकर आते हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी नोटिफिकेशन होगा तो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। चलिए हम देखते हैं कि इस नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि डेट 2 मई को जो है वो यहाँ पर नोटिस निकाला गया है जेएसएससी द्वारा। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के विज्ञापन संख्या 1/2017, ठीक है, नियमित रिक्त जो था और जो बैकलॉग रिक्त के मेधा सूची के आधार पर वैकल्पिक पद की अपेक्षा के अनुरूप अभ्यर्थियों के कौशल परीक्षण, जो टाइपिंग टेस्ट होना है, टंकन की जांच परीक्षा होना है, कंप्यूटर योग्यता चालन परीक्षण, हिंदी टंकन एवं आशु लेखन, ठीक, आशु लेखन जांच दिनांक 6/6 से देख, ठीक है। आपको डेट ये जो है याद रखना है, 6/6 तारीख से 6 जून से आपका यहाँ पर जो स्टार्ट हो जाएगा 9/6/2019 तक जो है वो 6 तारीख से 9 तारीख तक आपका जो है वो यहाँ पर रांची में जो विभिन्न परीक्षा केंद्रों में जो है वो संभावित है, ठीक है। कौशल परीक्षण के लिए अब सूचीबद्ध अभ्यर्थियों को सूची आयोग द्वारा 23/2/2019 को प्रकाशित की जा चुकी है। तो रिजल्ट जो है वो 23 फरवरी को आ चुकी थी, ठीक है। तो उसी का यहाँ पर अब जो है वो टंकन टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट जो होने वाला है वो 6 जून को होगा। उक्त कौशल परीक्षण के लिए अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र जारी होने की सूचना अलग से प्रकाशित की जाएगी। तो जो एडमिट कार्ड आपका आएगा वहाँ पर, तो आपका वहाँ पर ये उसके लिए भी एक नोटिस आएगा कि आपका एडमिट कार्ड जो है वो आप कब से डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो अभी तक के लिए इतना ही, सिर्फ जो नोटिस आया है उसके बारे में हम बात कर रहे थे। जब फिर से आगे कुछ भी अपडेट आएगा तो हम आपसे फिर से अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर भी करिए।